एक बार की बात है, एक घने जंगल में एक बहुत बड़ा हाथी रहता था। उसका नाम गजाधर था। वह दिखने में जितना विशाल था, उतना ही उसका दिल भी बड़ा था। जंगल के सभी छोटे बड़े जानवर उससे बहुत प्यार करते थे, क्योंकि गजाधर हमेशा सबकी मदद करता था। एक दिन जंगल में भीषण गर्मी पड़ने लगी। तालाब और झरने सूखने लगे। सारे जानवर प्यासे हो गए। चिड़िया, खरगोश और हिरन सब परेशान थे। तब सबने गजाधर से मदद मांगी। गजाधर ने अपनी लंबी सूंड उठाई और जंगल के पुराने रास्तों पर निकल पड़ा। बहुत दूर चलने के बाद उसे एक सूखा हुआ कुआं मिला। उसने अपनी ताकत से मिट्टी और पत्थर हटाने शुरू किए। कई घंटों की मेहनत के बाद कुएं में पानी फिर से दिखने लगा। सभी जानवर खुशी खुशी वहां आकर पानी पीने लगे। चिड़ियों ने गाना गाया, बंदरों ने तालियां बजाईं और हिरन उछलने लगे। सबने मिलकर गजाधर का धन्यवाद किया। उस दिन से गजाधर को जंगल का रक्षक कहा जाने लगा। उसने सबको सिखाया कि सच्ची ताकत दूसरों की मदद करने में होती है, ना कि डराने में।